बस यही ठहर जाए आरज़ू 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 मेरे दिल की, बस यही ठहर जाए आरज़ू मेरे दिल की, बस यही ठहर जाए। धमकियाँ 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 न दो हमको, हम हैं मुस्तफ़ा वाले। धमकियाँ न दो हमको, हम हैं मुस्तफ़ा वाले। आरज़ू मेरे दिल की, बस यही ठहर जाए। धमकियाँ न दो हमको, हम हैं मुस्तफ़ा वाले। मुस्तफ़ा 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 की मिदहत में ज़िंदगी गुज़र जाए। मुस्तफ़ा की मिदहत में ज़िंदगी गुज़र जाए। आरज़ू मेरे दिल की, बस यही ठहर जाए। मैं आपके सामने चारों शब्द पेश करना चाहती हूँ। लहद में रोशनी के वास्ते सामान लाया हूँ। लहद में रोशनी के वास्ते सामान लाया हूँ। लहद में रोशनी के वास्ते सामान लाया हूँ। मैं अपने दिल के अंदर आयते कुरान लाया हूँ। लहद में रोशनी के वास्ते सामान लाया हूँ। खुदा पूछेगा महशर में कि क्या लाया है दुनिया से। खुदा पूछेगा महशर में कि क्या लाया है दुनिया से। मैं कह दूँगा तेरे महबूब पर ईमान लाया हूँ। लहद